हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आशा करती हूँ आप सभी मज़े में होंगे, स्वस्थ होंगे। आज की वीडियो का टॉपिक है गर्भ में किस महीने से शिशु में जान आती है। माँ बनना औरत के व्यक्तित्व को संपूर्ण बनाता है। जैसे ही एक औरत प्रेग्नेंट होती है उसके बहुत से तरीके में बदलाव आता है। जैसे वो कुछ भी करने से पहले, कुछ भी खाने से पहले कई बार सोचती है कि वो जो कर रही है उससे उसके गर्भ में पल रहे शिशु को तो कोई नुकसान नहीं होगा। इस तरीके की एहतियात रखना भी बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि प्रेगनेंसी के दौरान महिला जितना ज़्यादा अपना ध्यान रखती है उतना ही गर्भ में शिशु को फ़ायदा होता है। यही नहीं, शिशु के गर्भ में आने से लेकर उसके जन्म के बाद तक भी बच्चे की ग्रोथ पर उसकी माँ का पूरा ध्यान रहता है। प्रेगनेंसी के 1 से 9 महीने तक शिशु का गर्भ में धीरे धीरे विकास होता रहता है और जब शिशु पूरी तरह से विकसित हो जाता है तो उसका जन्म होता है। होने वाली माँ के लिए शिशु से जुड़ी एक एक बात उसके लिए बहुत महत्वपूर्ण होती है। माँ प्रेगनेंसी के एक एक पल को महसूस करती है, उसकी ग्रोथ को लेकर बहुत चिंतित भी रहती है कि गर्भ में उसका शिशु सुरक्षित है या नहीं। इसलिए आज की वीडियो में मैं गर्भ में शिशु के विकास से जुड़ी कुछ बातें आपको बताने जा रही हूँ। गर्भ में शिशु के विकास में सबसे महत्वपूर्ण ये जानना होता है कि शिशु में जान कब आती है और उसका विकास कैसा हो रहा है। ये लगभग सभी माता पिता जानना चाहते हैं कि गर्भावस्था में शिशु में जान कब आती है। 1 महीने तक तो गर्भवती महिला को पता ही नहीं चलता है कि वो प्रेग्नेंट भी हुई है या नहीं, लेकिन जब दूसरे महीने में महिला के पीरियड मिस होते हैं तब महिला घर में या डॉक्टर के द्वारा प्रेगनेंसी टेस्ट करती है। इसके बाद ही जान पाती है कि वो प्रेग्नेंट है या नहीं। अब अगर घर में प्रेगनेंसी टेस्ट पॉजिटिव आता है तो उसके बाद महिला डॉक्टर के पास जाती है। वहाँ डॉक्टर महिला के कुछ टेस्ट करते हैं। इसके बाद 6 to 9 वीक की प्रेगनेंसी के बीच गर्भवती महिला का एक अल्ट्रासाउंड करवाया जाता है। ये अल्ट्रासाउंड गर्भ में शिशु के दिल की धड़कन को जानने के लिए किया जाता है, यानी कि गर्भ में शिशु की धड़कन आई है या नहीं। ये देखने के लिए डॉक्टर्स अल्ट्रासाउंड टेस्ट करते हैं। जब ये अल्ट्रासाउंड होता है तब इस दौरान डॉक्टर्स होने वाले माता पिता को शिशु के दिल की धड़कन की आवाज़ सुनवाते हैं, पर ऐसा सभी डॉक्टर्स नहीं करते हैं। कई बार माता पिता को डॉक्टर से खुद अप्रोच करना पड़ता है कि शिशु की धड़कन उनको सुनवाई। जब शिशु की धड़कन सुनाई दे जाती है तब इसका मतलब होता है कि शिशु में जान आ चुकी है। इसके बाद आप जब भी चाहें ड्रॉपलर की मदद से आप घर पर ही अपने शिशु की दिल की धड़कन सुन सकते हैं। अब इसके बाद धीरे धीरे गर्भ में शिशु का विकास होने लगता है। पहले शिशु के बॉडी पार्ट्स बनते हैं, फिर उसमें मजबूती आती है और फिर शिशु धीरे धीरे मूवमेंट भी करने लगता है, जिसे हम कहते हैं बच्चा लात मार रहा है या किक मारता है। अब अगर हम शिशु में जान आने की बात करें तो प्रेगनेंसी के दूसरे महीने के लास्ट वीक तक में शिशु में जान आती है, यानी कि प्रेगनेंसी के 6ठे हफ्ते से लेकर 9वें हफ्ते तक में शिशु का दिल धड़कना शुरू कर देता है और अल्ट्रासाउंड की हेल्प से डॉक्टर आपको बता देंगे और सुना भी देंगे कि शिशु का दिल धड़कना शुरू हो चुका है। इस मूवमेंट को आप फील कर पाएंगी और ये भी जान पाएंगी कि आपकी प्रेगनेंसी हेल्थी है या नहीं है। नॉर्मली डॉक्टर्स तीनों ट्राइमेस्टर में 3 से 4 अल्ट्रासाउंड करवाते हैं, जिससे टाइम टू टाइम गर्भ में शिशु के विकास की जानकारी आपको मिलती है, जैसे कि उसकी धड़कन कितनी है, बच्चे का वेट कितना है, बॉडी पार्ट्स ठीक से डेवलप हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं, या उसके ब्रेन की ग्रोथ किस तरीके की है। अगर इस दौरान कोई समस्या होती है तो डॉक्टर्स आपको मेडिसिन और कुछ खान पान में सुधार करने की सलाह भी देते हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही। उम्मीद करती हूँ आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।